अब मैं दिशा का अंदाजा लगाऊंगा और उसके हिसाब से आगे बढ़ूंगा। मैं फिलहाल काफी ऊंचाई पर हूँ, लगभग 2000 फुट, और यहाँ जो असली जंगल है वो वहाँ नीचे है। वहाँ पहुँचने के लिए सबसे अच्छा यही होगा कि मैं इस पानी का पीछा करता रहूं, इसके साथ साथ आगे बढ़ूं। लेकिन जरा यहाँ से नजारा देखिए, और वहाँ नीचे एक बिल्कुल अलग दुनिया है। इस जंगल के बाद वो तट होगा जहाँ इंसानों की बस्तियां हो सकती हैं, इसलिए उस